अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम अकरम और आप देख रहे हैं हादी बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि CD70 बाइक अगर सफ़ेद स्मोक मार रही हो तो उसके रिंग कैसे तब्दील किए जाते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मुकम्मल तफसील से बताया जाएगा। आप लोगों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। शुक्रिया दोस्तों।